तथा इस कार्यक्रम में सफल होने के लिए और शामिल होने के लिए अग्रिम बधाई देता हूँ। देश के विभिन्न संस्थानों से प्रख्यात प्रशिक्षकों द्वारा प्रतिभागियों को प्रशिक्षण प्राप्त होगा। प्रशिक्षण प्राप्त करने के पश्चात मैं आशा करता हूँ माननीय कुलपति महोदय के मार्गदर्शन में प्रतिभागी आउटकम बेस्ड करिकुलम को प्रभावशील तरीके से क्रियान्वयन करने में हमारे तकनीकी विश्वविद्यालय में सक्षम होंगे। इन्हीं आशाओं के साथ पुनः माननीय कुलपति महोदय जी जो कार्यक्रम के मुख्य अतिथि हैं, प्लस हमारे रजत बोना साहब जो कार्यक्रम की अध्यक्षता कर रहे हैं, कर्नल वेंकट साहब और सभी प्रतिभागियों और डॉक्टर बेदी साहब और उनकी टीम का मैं बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू सर फॉर योर वैल्युएबल वर्ड्स। प्रोफेसर मुन्ना हेड द इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी भिलाई। प्रोफेसर मुन्ना इज ऑल्सो प्रोफेसर ऑफ कंप्यूटर साइंस एट IIT कानपुर एंड हैज सुपरवाइज्ड सेवरल पोस्ट ग्रेजुएट थीसिस। ही अलॉन्ग विद हिज स्टूडेंट्स एंड कलीग्स हैज ऑथर्ड 10 पेटेंट्स, सेवरल रिसर्च पेपर एंड बुक्स। The research area of Professor Rajat Munna spans over embedded computing, computer security, website design, etc. Professor Munna was the Director General of CDEC. Professor Munna is recipient of several awards and recognition. Professor Rajat Munna is an active member of the Technical Committee of Election Commission of India for EVMs and has been instrumental in defining the EVMs and VVPAT. He has been instrumental in defining National Voter Service Portal and National Electoral Search for the Voter. Now I am inviting Professor Rajat Munna, Director IIT Bhilai, and who is presiding over this function. We are thankful to you, sir, for accepting our invitation to grace this program, for addressing the gathering. Over to you, sir. Thank you. First of all, very good morning to all of you. It's a Sunday morning, and attendance into this program actually shows a great commitment from everybody. And to that extent, I would like to congratulate Dr. R.N. Khare, who has been able to manage this kind of a program with such an enthusiasm for ensuring that people understand what is the outcome. I also take this opportunity to welcome Professor M.K. Verma, Vice Chancellor, CSVTU, and Shri G.S. Vedi, Principal of Government Polytechnic in Jaspur. So let me first of all say what is the idea of this entire thing. If you look at diploma-based engineering, it was the basic backbone of our engineering, maybe just not more than 5 decades back, 50 years back. It was diploma which was actually considered to be the mainstream of engineering. And with time, the diploma lost its glitter. And probably because the diploma did not keep pace with the curriculums, or probably because diploma people found that there are not enough job opportunities and all that. But in recent times, when we notice, suddenly there is a lot of interest which have re-spun to say diploma should be made once again a very interesting and a very big strength pillar of engineering in the country. Government started something known as skill-oriented programs, which were trained for, which were for diploma-based education. CSVTU is, I'm very happy to note, is actually doing quite a lot for supporting and promoting diploma-based education. In going with the times, there is always a notion of how do we actually make education more meaningful. To that extent, there is this notion of taxonomy called Bloom's taxonomy, which basically stands for outcome-based assessment. Knowledge levels for outcome-based assessment include at least 6 parameters. The first parameter is, so for example, if any course is carried out, any learning is carried out,
their evaluation, the assessment of outcome are evaluated around 6 parameters. First one is knowledge. It's an ability to for the learner to remember the previously learned material or information, which basically means that if something has been taught, something has been told to the students, can they remember that in time to come? The second, and this is the minimum that one expects, the second parameter is comprehension. It's an ability to grasp the learning of material. कितना समझ में आता है कि उसको हम बाकी समझ के आगे बढ़ा सके. So that is a comprehension. Third parameter is application. Application is the ability to use the material which was taught to apply in different concrete situations. Fourth one is analysis. It is ability to break down material concepts into components so that the organizational structure may be understood. Ability to analyze the scenarios based on the learning that has taken place is a very, very interesting aspect and a parameter. Fifth one is the synthesis. It's an ability to put things together to form a new whole material. So it's like basically somebody who is able to synthesize and potentially become a good teacher in time to come. And sixth one is the evaluation, that is ability to judge the value of material for a given purpose. Like for example, let's say if we talk of concreting, okay, the mix of cement, water, aggregate, sand is a knowledge to say that this is going to give the following quality of cementing. But comprehension is the ability to understand whether what happens when you increase the sand or you reduce the cement or vice versa, what happens, how it can actually give rise to various different defects. Application, for example, to apply this, to say this particular quality of concrete is needed for making a building. This particular quality of concrete is needed for making the floors, and this particular quality of concrete is needed for making the slabs and these kind of things. Analysis, to figure out how you can actually break it down into subsections and define, you know, so that one understands the organizational structure. Synthesis, which says what kind of material to use. How, I mean, if you're ability to analyze, ability to synthesize, to say, you know, you can actually grow newer things, that this particular stone is better, limestone is better than a graphite stone, which is better than this, and so on and so forth in various things. And be able to even include, for example, fly ash, and what will be the impact of fly ash, and these kind of things. This is the next generation. And finally, a methodology to evaluate, creating a concrete block, creating methods to evaluate, you know, road test, breaking test, and these kind of things. And able to judge that this particular concrete will perform better. Now, these are the outcomes. I just gave an example with the concreting, but it's applicable in every aspect of engineering. So the idea is that when we are teaching and when we are learning curriculum, we must define what is the potential outcome for that. And that is basically what the Bloom's taxonomy, Washington and Cord, actually puts on our education system, for our education system to be globally acclaimed. So, ye pure vishv bhar mein jo education ka daur chal raha hai, usme ek education ko standardize karne ke liye किसी कोर्स में कितना कंटेंट होना चाहिए, उसके क्या आउटकम होने चाहिए, क्या ऑब्जेक्टिव्स होने चाहिए, एंड अकॉर्डिंगली वन कैन डिफाइन वेदर इट्स अ फाउंडेशन कोर्स, एडवांस कोर्स, बिग कोर्स, यू नो, एंड दीस काइंड ऑफ थिंग्स. एंड दैट इज बेसिकली व्हाट इज एक्चुअली सीन इन लास्ट टू डिकेड्स और सो इन द इंजीनियरिंग एंड टेक्निकल एजुकेशन. देयर हैव बीन अ लॉट ऑफ एम्फेसिस
on defining systems based on outcome-based curriculums. And AICT has done a lot of extra work on this to ensuring that curriculums are well designed with reference to outcomes, with reference to objectives, and accordingly the labs are well structured. And appropriately, the curriculums have been designed. These curriculums are implemented by most engineering colleges. Need is felt that we should actually do this to the second layer of engineering, which is diploma-based engineering. And to that extent, this particular program of teachers training program, which is actually taking care of implementation of outcome-based curriculum for diploma engineering, is the most apt one, very appropriate for the current times. So with this, I once again congratulate Jashpur, Government Polytechnic Jashpur, and Vishwavidyalaya Engineering College, Dr. R.N. Khare, Principal, and CSVTU for taking this very timely step on this important topic, and wish every participant a very good learning exercise here. Thank you very much. Thank you, sir. Thank you so much. Your inspiring words and smiling face always motivate, sir. Thank you so much. Colonel B. Venkat, a serving army officer from the Corps of Electronics and Mechanical Engineering. He is a graduate in Mechanical Engineering. He has served in various appointments of command. मेरे कल में कर्नल वेंकट साहब अभी ज्वाइन नहीं किए हैं, कुछ बिजी हैं तो हाँ तो वो शायद बीच में ज्वाइन करेंगे, तो उनको इनवाइट कर लेंगे. आप कंटिन्यू करिए. अब मैं आर एन खरे सर को आमंत्रित करना चाहूंगा माननीय वाइस चांसलर सर के को इंट्रोड्यूस करवाने के लिए. प्लीज आर एन खरे सर. नमस्कार सर सभी लोगों को. पुनः एक्चुअली कर्नल वेंकट साहब कुछ व्यस्त हैं, वो ज्वाइन करेंगे. मुझे माननीय कुलपति महोदय जी के इंट्रोडक्शन करने के लिए आमंत्रित किया गया है. मैं कैसे सर का परिचय दूं इतनी महान शख्सियत का, कि जिन्होंने कि अपने तकनीकी क्षेत्र में और विभिन्न आयामों में एक विशेष ना ही राज्य में बल्कि देश में एक काफ़ी ख्याति प्राप्त की है. मेरे पास शब्द नहीं है, फिर भी मैं माननीय कुलपति महोदय जी के गुणों का वर्णन करने का प्रयास करूंगा. माननीय कुलपति महोदय प्रोफेसर एम के वर्मा जी प्रारंभ काल से ही अपनी लंबी शैक्षिक यात्रा के दौरान शुरू से ही मेधावी विद्वान छात्र के रूप में रहे हैं. बेसिकली सिविल इंजीनियरिंग में बीटेक ऑनर्स एंड एमटेक ऑनर्स फ्रॉम एमए एंड आईटी, प्रारंभिक क्षणों में एमएसटी भोपाल के नाम से फेमस था रीजनल इंजीनियरिंग कॉलेज अनडिवाइडेड मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ का, उन्होंने वहां से स्नातक एंड स्नातकोत्तर डिग्री की है. आपने अपने एमटेक कोर्स के दौरान टर्बाइन के कार्य प्रदर्शन में सुधार के लिए एक वास्तविक इंजीनियरिंग समस्या पर प्रतिष्ठित संस्थान बीएचईएल के लिए कार्य किया है, तथा अपने इस शोध कार्य के लिए आपको स्वर्ण पदक पुरस्कार प्राप्त हुआ है. अपने छात्र जीवन में ही आपने यह अकल्पनीय उपलब्धि प्राप्त की है, जो कि इंजीनियरिंग एवं वैज्ञानिकों के कई वर्षों के कार्य के बाद प्राप्त होते हैं. आपकी एमटेक थीसिस को कई पुरस्कार प्राप्त हुए हैं. आपकी थीसिस को सर्वश्रेष्ठ थीसिस पुरस्कार के लिए भी सम्मानित किया गया है. यदि मैं सर को प्राप्त सभी पुरस्कारों की सूची में जाता हूँ तो मेरे पास पर्याप्त समय नहीं होगा. उन्होंने नई अवधारणा जल संसाधन में अंतर्वाह की अवधारणा के साथ जल संसाधन विकास में अत्यधिक योगदान दिया है. जल ग्रहण क्षेत्र से शुद्ध अंतर्वाह की उनकी नई अवधारणा ने कई शोधकर्ताओं को इस नई अवधारणा का उपयोग करने के लिए प्रेरित किया है. आप सर्वश्रेष्ठ अभियंता पुरस्कार से कई बार सम्मानित हैं. आप सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार से सम्मानित हो चुके हैं. इंस्टीट्यूशन ऑफ इंजीनियर्स छत्तीसगढ़ राज्य अध्याय ने उन्हें इंजीनियरिंग के क्षेत्र में उनकी उपलब्धियों के लिए एक से अधिक बार सम्मानित किया है. उन्हें विभिन्न अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन में एक से अधिक बार सर्वश्रेष्ठ पेपर पुरस्कार प्राप्त हुए हैं. आपके जो अनुज हैं, साथीगढ़ हैं और वरिष्ठ जन आपको एक आदर्श शिक्षक तथा आदर्श इंजीनियर के रूप में हमेशा संबोधित करते रहते हैं. मेरे लिए भी सर रोल मॉडल हैं. डॉक्टर एम के वर्मा एक पूर्ण इंजीनियरिंग शिक्षण पेशेवर हैं. उन्होंने कई पीएचडी छात्रों का मार्गदर्शन किया है. माननीय कुलपति महोदय देश में विरले ही ऐसे कुलपति हैं जिनका टेन्यूअर सेकेंड टर्म में कंटिन्यू हुआ है. उन्होंने 65 से अधिक एमफिल की डिग्री छात्रों का मार्गदर्शन किया है, 6 से अधिक पीएचडी छात्रों का मार्गदर्शन किया है, 3 एमफिल छात्रों का मार्गदर्शन भी किया है. आपके कार्यान्वयन और नेतृत्व में दो बड़ी
इंजीनियरिंग परियोजनाएं पूर्ण होने को है, 3 अन्य बड़ी परियोजनाएं पहले ही पूर्ण हो चुकी हैं। आपके द्वारा प्रकाशित कुल शोध पत्र में 250 से अधिक शोध पत्र हैं जो राष्ट्रीय व अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर काफी विख्यात हैं, जिसमें 6 पुस्तकें भी शामिल हैं, 6 प्रयोगशाला और 3 पेटेंट और 1 पेटेंट ऑलरेडी उनको प्राप्त है। उन्होंने विभिन्न शैक्षणिक गतिविधियों को आगे बढ़ाने के लिए कनाडा, ताइवान, अमेरिका, हांगकांग, मलेशिया, दुबई और यहाँ तक कि चीन में कई बार यात्राएं की हैं। आपके पास अन्य देशों के उन्नत तकनीक विकास के बारे में व्यापक अनुभव है। आप NIT सिविल इंजीनियरिंग विभाग के एक प्रोफेसर हैं, साथ ही डिपार्टमेंट ऑफ सिविल इंजीनियरिंग के हेड ऑफ डिपार्टमेंट भी रह चुके हैं, जिसमें सर ने मुझे लगता है कि उनकी अपने वेतन से कहीं अधिक राशि को उन्होंने NIT रायपुर में कंसल्टेंसी के रूप में लाभ पहुंचाया है, जो स्वयं में अपने कार्य और संस्था के प्रति समर्पण को दिखाता है। 800 अधिक परियोजनाओं को अपने परामर्श सेवाओं के माध्यम से सर ने 4 करोड़ से अधिक राशि का लाभ NIT रायपुर को करवाया है, इसलिए हम सभी लोग उनको आदर्श मानते हैं। माननीय कुलपति जी के कार्यकाल में तकनीकी विश्वविद्यालय ने काफी तरक्की की है। तकनीकी विश्वविद्यालय सेक्टर 8 में अस्थायी कैंपस में चल रहा था, जो वर्तमान में 250 एकड़ जमीन में हस्तांतरण करना और साथ में उसकी एक स्वामित्वता, जिसमें पहले हमारे पास जमीन नहीं थी हमारे नाम पर, लेकिन अभी तकनीकी विश्वविद्यालय के नाम पर गवर्नमेंट ने जमीन का भी किया है। CSVT केवल एक परीक्षा लेने और डिग्री लेने का मात्र एक निकाय बन गया था। माननीय कुलपति महोदय जी के प्रयास से विभिन्न ऑनलाइन परीक्षाएं, पुस्तकों की जांच, ऑनलाइन परीक्षा परिणाम समय पर घोषित होना और विभिन्न 7 से अधिक PG कॉलेज के पाठ्यक्रम, 2 नए डिग्री कोर्स, 2 नए डिप्लोमा प्रोग्राम आयोजित किए हैं। अपने प्रयास से कंप्यूटर विज्ञान, डाटा माइनिंग, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और 2 BTEC ऑनर्स पूरे भारत देश में, ऑनर्स डिग्री के छत्तीसगढ़ राज्य में ये पहला प्रोग्राम है जो ऑनर्स डिग्री के साथ अपनी डिग्री देगा। आप जिस तरह का नेतृत्व एकेडमिक और अन्य क्षेत्रों में आपका योगदान है, वो निस्संदेह हम सबके लिए प्रेरणास्पद है। कुलपति का पद संभालने के बाद उन्होंने जल विकास प्रकोष्ठ की शुरुआत की है। माननीय कुलपति महोदय जी द्वारा प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना में विभिन्न कंसल्टेंसी के तहत CG कॉस्ट के समन्वयक रह चुके हैं। छत्तीसगढ़ ग्रंथ अकादमी के 2 साल के लिए भी सर अध्यक्ष रह चुके हैं। सर की रुचि न ही सिर्फ सिविल इंजीनियरिंग, इवन मनोविज्ञान, मानव विज्ञान, लिटरेचर, प्रबंधन, इवन यहाँ तक कि संगीत के क्षेत्र में भी काफी ज्यादा है। आपने NIT रायपुर और भारत सरकार के जैव प्रौद्योगिकी विभाग के जैव सूचना विभाग में उत्कृष्ट कार्य किए हैं। आपकी एंथ्रोलॉजी में बहुत गहरी रुचि है, इतिहास पर चर्चा करते हैं, कृषि इंजीनियरिंग और समाजशास्त्र के सर आप महारथी हैं। AICT में विभिन्न कार्यों में सर की भूमिका के रूप में यदि हम देखेंगे तो राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 जिसके तहत ये प्रोग्राम हो रहा है, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के तहत ये प्रोग्राम हो रहा है, सर उस कोर कमेटी के आप सदस्य हैं। वास्तव में आपके नेतृत्व में आपने हिंदी भाषा में प्रौद्योगिकी पुस्तकों को छात्र हित में प्रचलित करने के लिए छत्तीसगढ़ राज्य से 4 पुस्तकों को हिंदी में ट्रांसलेट करने की अनुमति दी है और छत्तीसगढ़ राज्य देश का पहला राज्य है जहाँ 23,000 क्वेश्चंस बैंक के रूप में हिंदी में ट्रांसलेट किया गया है। भारत देश का यह पहला राज्य है, पहली यूनिवर्सिटी है जिसने कि नॉन टीचिंग सपोर्ट स्टाफ के लिए सक्सेसफुली 4 ट्रेनिंग प्रोग्राम आयोजित किए हैं। माननीय कुलपति महोदय जी के बारे में मैं एक और चीज बताना चाहूंगा कि हैज बीन ए लॉन्ग स्टैंडिंग एम्पैनल एक्सपर्ट एट द UPSC न्यू दिल्ली एंड स्टाफ सिलेक्शन कमीशन न्यू दिल्ली एंड NBA न्यू दिल्ली। डॉक्टर M.K. वर्मा, एज आई टोल्ड यू दैट ही इज द सेकंड टर्म एज वाइस चांसलर इन ऑल ऑफ द टेक्निकल यूनिवर्सिटी इन इंडिया, एन अचीवमेंट विच ही हैज द एक्सक्लूसिव ऑनर इन इंडिया। माननीय कुलपति महोदय जी के विभिन्न प्रकाशनों में यदि हम देखेंगे तो सर ने इंजीनियरिंग ग्राफिक्स, फिजिक्स वर्कशॉप, प्रैक्टिस एंड बेसिक इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग का ट्रांसलेशन यहाँ के फैकल्टी के माध्यम से तकनीकी विश्वविद्यालय द्वारा किया गया है, जो अपने आप में उपलब्धि है। माननीय कुलपति महोदय जी ने MOU विद CSV2 फॉर कंडक्टिंग 33 टीचर्स ट्रेनिंग प्रोग्राम न ही फिर फैकल्टी के लिए जबकि लाइब्रेरियन और अन्य स्टाफ के लिए भी आयोजित किए हैं। SLAP एक बहुत बड़ी उपलब्धि है। SLAP के सर ऑलरेडी चेयरमैन है। 360 डिग्री फीडबैक प्रोसेस, फर्स्ट ऑफलाइन प्रोग्राम फॉर नॉन टीचिंग स्टाफ और विभिन्न AICT इनिशिएटिव, NITT नेशनल इनिशिएटिव फॉर टेक्निकल टीचर्स ट्रेनिंग प्रोग्राम सर ने किया है। साथ ही एक बहुत बड़ी चीज यहाँ मैं बताना चाहूंगा, सर का उपलब्धियों में एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म एंड एग्जाम रिफॉर्म के अलावा सोशल वर्क में बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन, इसमें माननीय कुलाधिपति महोदय गवर्नर ऑलरेडी अप्रिशिएट कर चुकी हैं। छत्तीसगढ़ राज्य में प्रोफेसर वर्मा सर के माध्यम से NSS वर्ग में हमने 40-40 बच्चों के समूह को लेकर कई गांवों को यहाँ इकट्ठा किया है और उनको उनकी सेंसिटिविटी को पहचानते हुए, उनकी नीड को पहचानते हुए 42 गांव को अडॉप्ट किया है, जिसपे कि हम लोग उनको रोजगार उन्मुखी प्रशिक्षण केंद्र के रूप में शामिल कर रहे हैं। एकेडमिक रिफॉर्म के बारे में मैंने आपको पहले ही बता दिया। फैकल्टी डेवलपमेंट प्लान में जहाँ पर 3,000 से ज्यादा FDP प्रोग्राम लगातार
ऑपरेशन चाणक्य प्रोग्राम के तौर पे एमओयू किया गया है एनआईटीटीआर भोपाल के द्वारा, जो अपने आप में बहुत बड़ी उपलब्धि है। एस्टेब्लिशमेंट ऑफ सेंटर फॉर स्किल डेवलपमेंट, ना कि हमारे जो कारपेंटरी बेल्डिंग फिटिंग और जो हमारे जो सीएनसी जो विभिन्न जो प्रोग्राम जो होते हैं गरीब अंचल के लोगों के लिए रोजगार देने के लिए, उनके लिए भी हम लोग विशेष तौर पर विश्वविद्यालय माननीय कुलपति महोदय जी प्रोग्राम चालू कर रहे हैं। एमओयू विद 3 इंटरनेशनल यूनिवर्सिटीज 5 इंस्टीट्यूशन के साथ हो चुका है। हमने यूनिक पीएचडी एंट्रेंस एग्जामिनेशन का माननीय कुलपति महोदय जी ने स्टार्ट किया है। जैसा कि आपको मालूम होगा कि डेवलपमेंट ऑफ न्यू यूनिवर्सिटी कैंपस जो 20 जून 2016 को कुलपति महोदय जी की उपस्थिति में हम लोगों ने करीबन 1 मेगावाट इलेक्ट्रिसिटी पूरे कैंपस के लिए इकट्ठा शुरू कर दिया। इवन हम लोग इलेक्ट्रिसिटी को दूसरी जगह उसको बेच भी रहे हैं। 50,000 से ज्यादा प्लांट विश्वविद्यालय में लगाए गए हैं। रेवेन्यू जनरेशन के बारे में मैंने पहले ही आपको बता चुका हूँ कि सरकार जो रुचि है वो इंडस्ट्री इंस्टीट्यूशन इंट्रैक्शन के साथ ज्यादा लोगों को रोजगार उन्मुखी प्रशिक्षण केंद्र के रूप में हमारे 6 एमओयू सीआईडीसी न्यू दिल्ली ईसीआई सीपेट कोरबा इंडस्ट्रेट आईसीसी एंड जायसवाल निको इंडस्ट्री से हुआ है। माननीय कुलपति महोदय के प्रयास से पूरे राज्य में पहला यूनिवर्सिटी है जिसका यूनिवर्सिटी इंस्टीट्यूट कॉलेज विश्वविद्यालय इंजीनियरिंग कॉलेज अंबिकापुर के नाम से एमओयू हुआ है और उसके तहत में गवर्नमेंट द्वारा सहमति करते हुए आज की तारीख में विश्वविद्यालय का संघटक महाविद्यालय बनाया गया है। इन्हीं सब सर का बायोडाटा पढ़ने के लिए मेरे पास शब्द नहीं है क्योंकि इतना बृहद बायोडाटा है। जो मुझे ध्यान में था वो सब चीज़ें मैंने आपको बताया। सर जो है ऑलरेडी मेंबर ऑफ अपील एंड सिलेक्शन एंड इंस्पेक्शन कमेटी ऑफ AICTE न्यू दिल्ली है। विभिन्न बोर्ड ऑफ स्टडी अंडर वेरियस यूनिवर्सिटीज़ के मेंबर हैं, एक्सपर्ट मेंबर हैं। छत्तीसगढ़ PSC एंड मध्य प्रदेश PSC का ऑलरेडी सर एम्पैनल्ड हैं, NBA एक्रेडिशन है। इस तरह से जो सरस्वती माँ की जो कृपा है माननीय कुलपति महोदय जी के ऊपर, इसी प्रकार से हम चाहते हैं हमारे प्रतिभागी सर के मार्गदर्शन में उनका लें और शायद विरले ही कुलपति होंगे टेक्निकल यूनिवर्सिटी में। जो इस तरह से एकेडमिक एक्सीलेंस के स्वरूप को मैं आप सभी के समक्ष सत प्रणाम करता हूं और सभी प्रतिभागियों से अनुरोध है कि आप लोग सर का उद्बोधन जरूर सुनना चाहेंगे। बड़े ही विनम्र भाव से मैं पुनः हमारे माननीय कुलपति महोदय जी को आग्रह करता हूँ, आमंत्रित करता हूँ कि माननीय कुलपति महोदय प्रोफेसर एम के वर्मा जी हमारे समक्ष आए और हमें मार्गदर्शन देने का कष्ट करें। आदरणीय माननीय कुलपति महोदय जी, थैंक यू सर। धन्यवाद प्रोफेसर खरे। आज इस वर्कशॉप 7 डेज का जो वर्कशॉप अपना एक सप्ताह का शुरू होने वाला है, इम्प्लीमेंटेशन ऑफ आउटकम बेस्ड करिकुलम फॉर डिप्लोमा इंजीनियरिंग, मेरे लिए सबसे बड़ी खुशी की बात, ऐसे कार्यक्रम में आज हमारे सहयोगी और मार्गदर्शक प्रोफेसर रजत मुना जी हमारे साथ हैं और आप लोगों को शेयर करना चाहूँगा कि उनका जो एक्सपोजर है, उनके जो कॉन्टेक्ट्स हैं, उनके जो थॉट्स हैं, किस तरीके से हम एजुकेशन, टेक्निकल एजुकेशन को और ऊंचाइयों पे ले जा सके। लगातार सतत हमें मिलता रहा है वो, जैसा कि खरे साहब ने बताया, एग्जीक्यूटिव काउंसिल विश्वविद्यालय के उसके मेंबर हैं, सबसे सक्रिय मेंबर हैं और वहाँ पे बहुत सारे फ्रूटफुल डिस्कशन होते हैं जिसमें बहुत सारी दिशाएं हम लोग लेते हैं और व्यवहारिक रूप से उसको किस तरीके से इम्प्लीमेंट करें, इस लेवल तक के हमारी बातचीत होती है, डिस्कशन होता है और शायद इसी का परिणाम है कि CSBTU जो एडवांसमेंट कर पा रहे हैं उसमें सभी का सहयोग और विशेष रूप से मुना सर का तो बहुत ज्यादा सहयोग है। आज के कार्यक्रम में GS बेदी जी और हमारे TMC कमेटी के ऑनरेबल मेंबर्स मिस्टर वर्मा पटेल जी और माथारू साहब, इन सभी का स्वागत है। और साथ ही साथ जैसा कि मुना साहब ने बताया कि ब्लूम टेक्सोनॉमी से जो आउटकम बेस्ड एजुकेशन है उसके 6 पैरामीटर्स किस तरीके से होते हैं, बहुत ही सरल शब्दों में उन्होंने सिविल इंजीनियरिंग का एक कंक्रीट का एग्जांपल लेकर के नॉलेज, कंप्रिहेंशन, एप्लीकेशन, एनालिसिस, सिंथेसिस एंड इवेल्युएशन बहुत सुंदर ढंग से उन्होंने बताया। मैं आप सभी के ध्यान में लाना चाहूँगा कि NITTR भोपाल, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्निकल टीचर्स ट्रेनिंग एंड रिसर्च भोपाल के माध्यम से ये आउटकम बेस्ड
करिकुलम का निर्माण करवाया गया है और अभी हमारे पॉलिटेक्निक्स में जो भी कोर्सेज चल रहे हैं वो उसी के द्वारा डेवलप किए गए हैं, जो 16 से 17 18 ब्रांचेस में हमने इम्प्लीमेंट कर लिया है। अब इम्प्लीमेंट हो गया है तो जब कभी भी चेंजेस होते हैं तो हमने पाया है कि हमारे फैकल्टीज को कुछ चीज़ें नई लगती हैं, कुछ चीज़ें कन्विंसिंग लगती हैं, कुछ चीज़ें ऐसा लगता है कि अनावश्यक है। लेकिन अब आपको इस वर्कशॉप के माध्यम से इस पर्टिकुलर जो कोर्स करिकुलम डेवलप करके इम्प्लीमेंट किया गया है CSVTU में, जिसको 2 साल हो चुके हैं, इस कोर्स की जो विशेषताएं हैं इसके बारे में एक इनसाइटिंग करने का अवसर मिलेगा। और इनसाइटिंग करने का अवसर जैसे मिलता है तो आप कोर्स करिकुलम जो डेवलपमेंट हुआ है आउटकम बेस, उसको उसकी अंडरस्टैंडिंग, उसकी कंप्रेहेंशन आपकी बढ़ेगी। और जैसे हम किसी चीज को समझ जाते हैं एक शिक्षक के रूप में कि ये हम क्यों पढ़ा रहे हैं, कैसे पढ़ाना है, क्या आउटकम होगा, तो आपका पढ़ाने का ढंग, बताने का ढंग, समझाने का ढंग, पूरी चीजें व्यवस्थित हो जाती हैं। और शायद मुझे ऐसा लगता है कि अब आप अपने कोर्स करिकुलम को जब इम्प्लीमेंटेशन के इस वर्कशॉप के बाद देखेंगे तो आपका ढंग निश्चय ही एक जागृत रूप से होगा कि ये कोर्स करिकुलम क्यों और किस तरीके से डेवलप किया गया, इसमें क्या आउटकम होने चाहिए और इस आउटकम को प्राप्त करने के लिए आपको क्या क्या काम और प्रयास करने हैं। साथ ही साथ आप भी दृष्टिपात कर पाएंगे कि जो आउटकम हमारे सिलेबस में, जो हमारे करिकुलम में डिफाइन किया गया है अलग अलग सब्जेक्ट के हिसाब से, अलग अलग टॉपिक के हिसाब से, वैसा हो रहा है कि नहीं हो रहा है, विद्यार्थियों के साथ वैसी बातें हो रही कि नहीं हो रही है, उनका नॉलेज, कंप्रेंशन, एप्लीकेशन, एनालिसिस, सिंथेसिस, एवोल्यूशन, ये किस तरीके से चल रहा है, ये आप कर पाएंगे। और मुझे ऐसा लगता है कि ये वर्कशॉप हम लोगों को 2 साल पहले करा लेना चाहिए था, लेकिन आप संयोग ऐसा बना है कि अब पूरा इम्प्लीमेंटेशन हो गया है, नाउ यू आर वर्किंग विद द करिकुलम विच इज आउटकम बेस्ड एंड डेवलप्ड बाई NITTR भोपाल। अब उसको अवलोकन करके, उसको आत्मसात करके उसकी अंडरस्टैंडिंग बढ़ानी है, तो मुझे लगता है कि इतना एक बार एक्सरसाइज करते हुए आप 2 साल हो गए, 3 साल हो गए, तो अब आप उसकी अंडरस्टैंडिंग बहुत अच्छे से समझ पाएंगे। इसीलिए मेरी आशा सारे प्रतिभागियों से है कि इस पूरे वर्कशॉप में जितनी भी डिलीवरेबल्स होंगे, जितने भी नॉलेजेबल लोग आएंगे और वो आपको जानकारी देंगे कि किस तरीके से आउटकम बेस्ड होता है, क्या उसका एम है, उद्देश्य है, और किस तरीके से हम उसको इवेल्यूशन करेंगे, इम्प्लीमेंटेशन कैसे करेंगे, तो मुझे लगता है कि यह आप लोगों के लिए बहुत ही सुनहरा अवसर होगा, जिसमें आप अपने टीचिंग कैपेबिलिटी, शिक्षण के क्षमता, एक बेहतर शिक्षक के रूप में डेवलप कर सकते हैं। यही आशा मैं रखता हूँ, यही विश्वास भी रखता हूँ पार्टिसिपेंट से कि इसकी इनसाइटिंग को देखते हुए इस पूरे वर्कशॉप को और इस वर्कशॉप के दौरान प्राप्त नॉलेज और इन्फॉर्मेशन को आप अपने बेहतर टीचर होने के लिए उपयोग करेंगे, विषयों को विद्यार्थियों तक बहुत ही इफेक्टिव ढंग से पहुंचाने का प्रयास करेंगे, और इन सब प्रयासों के फलस्वरूप हमारे विद्यार्थी जो एम्प्लॉयमेंट की दरकार है, उस एम्प्लॉयमेंट की दरकार के लिए जो स्तर होना चाहिए ज्ञान का, उस स्तर से ऊपर आप उनको ले जा करके खड़ा कर पाएंगे। इन्हीं सब शुभकामनाओं के साथ मैं आप सभी को धन्यवाद देता हूं और आशा करता हूं कि बहुत सीरियसली आप इस चीज को लेंगे, इस वर्कशॉप से पूरी चीजें सीखेंगे। धन्यवाद। थैंक यू सर, थैंक यू सर, थैंक यू, थैंक यू सो मच सर, योर वर्ड हिट अ परफेक्ट परफॉर्मर दिस प्रोग्राम। Now I would like to invite Dr. J.S. Bedi sir, principal, Government Polytechnic Jashpur and coordinator of this program to confer word of thanks. Over to you, sir. Honorable Chief Guest, Professor M.K. Verma, Vice Chancellor, Chhattisgarh Swami Vivekananda Technical University, Bhilai, Professor Rajat Muna, Director,
इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी भिलाई और इस कार्यक्रम के अध्यक्ष प्रोफेसर आरएन खरे, सीआईसीटी एफडीपी के यूनिवर्सिटी कोऑर्डिनेटर, प्रेजेंट एक्सीलेंसी, टीचर एंड माय डियर फ्रेंड्स, ऑन बिहाफ ऑफ छत्तीसगढ़ स्वामी विवेकानंद टेक्निकल यूनिवर्सिटी भिलाई एंड गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक इन जशपुर, आई एक्सप्रेस माय हार्टफेल्ट थैंक्स टू अवर चीफ गेस्ट प्रोफेसर एम के वर्मा, वाइस चांसलर पीएसवीटीयू, प्रोफेसर रजत पूना, डायरेक्टर आईआईटी भिलाई, प्रोफेसर आर एन खरे यूनिवर्सिटी कोऑर्डिनेटर फॉर ऑनरिंग दिस प्रोग्राम विद देयर इंस्पिरेशनल थॉट. I would like to thank all the participating faculty who have blessed us with their presence. I would like to thank the organizing team and the staff members. Once again, I thank one and all present here. Thank you. Thank you very much, sir. Thank you, sir. Now I am requesting the Honorable Vice Chancellor, sir, to grant permission to conclude this inaugural session. समापन की अनुमति चाहते हैं, कृपया आगे बढ़े. थैंक यू सर. थैंक यू सो मच सर. थैंक यू सो मच सर. थैंक यू. थैंक यू मुना साहब. थैंक यू सर. थैंक यू सर. थैंक यू मुना सर. नाइस टू मीट एवरीबॉडी. थैंक यू सर. डियर पार्टिसिपेंट्स, एक फीडबैक व्हाट्सएप ग्रुप में डाला हुआ है, आप प्लीज उससे ठीक है. वेदी साहब, वेदी साहब बहुत बढ़िया, अच्छा रहा इनॉग्रल आपका. थैंक यू सर. जी पार्टिसिपेंट्स, 12 बजे से हमारा जो नेक्स्ट सेशन है अंजू रावले मैम का, वो स्टार्ट होगा. तो नेक्स्ट सेशन जो है वो 12 बजे से स्टार्ट करेंगे. थैंक यू.